3 साल 3000 किलोमीटर की दूरी, फिर भी प्यार ने जीत हासिल की। क्या लंबी दूरी का रिश्ता वाकई मजबूत बनाता है? 2018 में कोचिंग क्लास में पहली बार मिले प्रिया और अभय। दोस्ती धीरे धीरे प्यार में बदल गई। लॉकडाउन में दोनों अलग हो गए, सिर्फ फोन और वीडियो कॉल का सहारा था। 2018 में प्रिया को कनाडा का वीजा मिला। अभय ने कहा, जा, मैं तुझे वहीं आकर मिलूंगा। 2025 में दोनों शादी के मंडप में हैं। अभय ने कनाडा में नौकरी भी पक्की की। अगर भी लंबे दूरी के रिश्ते में हैं, तो कमेंट में लव लिखो। रिश्ते तोड़ती नहीं, ताकत देती हैं।